राम राम भाई, एक वीडियो लेके आ गए हाँ। आज जोड़ा सुंड के 4 इंची समरसीबल वाले जोड़ देखो कैसा लगे है। एक बारी 8 जहाँ बैटरी भी तो बढ़िया लगी में और पंजा में एक नंबर का जोड़ है। किसी भाई ने सीखना हो तो देख सीखो हो कैसे जोड़ लग है। जोड़ सही जरा दिया भाई लेकिन घेरा वीडियो शिकायत जाएंगे जोड़ लेंगे एक जना कोड़ा कड़ा जाओगा नहीं ले भाई यार 1.5 किला के सुंड के हैं। जोड़ लगा रखे अपन 3 जोड़ लग गए इसमें। एक जोड़ यू ला रखा है, जोड़ भी बढ़िया लग रहा है। आगे ड्राइवरी सेट कर देंगे। धन्यवाद।